बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज न्यू अपडेट रुठवा हरियाम पुल की आपको दिखाते हैं कि काम कहां तक पहुंचा है। और यहां पर एक गाड़ी लगी हुई है कंक्रीट वाली, आप देख सकते हैं। तो आइए आपको नज़दीक जाकर बताते हैं। एक गाड़ी कंक्रीट डालकर वापस चली गई है और अभी दूसरी गाड़ी आ गई है। और ये दूसरी गाड़ी को पीछे लगा रहे हैं। और माशाल्लाह जी काम बहुत तेज़ी के साथ शुरू है। माशाल्लाह जी दूसरा पिलर जो इस्लाम गार्ड की तरफ आता है उसमें अभी क्रेनें लग चुकी हैं और लोग काम कर रहे हैं। इंशाल्लाह ये जो पुल है रुठवा हरियाम पुल, ये बहुत जल्द मुकम्मल हो जाएगा। और आप पानी की सतह देख सकते हैं, बहुत ही कम हो गई है, तकरीबन डेड लेवल पर आ गया ये पानी। और यहाँ पर लड़के पानी में नहाकर बाहर निकल रहे हैं। और ये जो आपको कश्ती नज़र आ रही है, इस कश्ती में मोटरसाइकिल सवार होकर दूसरी तरफ यानी इस्लाम गार्ड की तरफ जाते हैं। इस गाड़ी में अभी जो कंक्रीट आई थी वो भी ख़त्म हो गई है और अभी ये गाड़ी भी वापस जा रही है कंक्रीट लाने के लिए। तो आप देख सकते हैं कि काम कितनी तेज़ी के साथ शुरू है। और अभी मैं आपको लेकर चलता हूँ दूसरी तरफ। यहाँ पर इन्होंने कंक्रीट डाली हुई है और यहाँ पर इन्होंने छोटे छोटे सीमेंट के कुछ बने हुए हैं, ये रखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर जो उन्होंने टंकी बनाई हुई थी वो तकरीबन बिल्कुल ही ख़त्म हो गई है और मेरे ख्याल से इसको भी ख़त्म कर देंगे क्योंकि इसके आगे पीछे जो मट्टी है वो सब गिर गई है।
और आप ये जो मशीन देख रहे हैं, इसके साथ इन्होंने एक मोटी सी वायर बांधी हुई है, जो कि ये जो ऊपर गो बना रहे हैं उसको खींचने के काम आती है। और इसमें बहुत सारी बड़ी एक वायर लगी हुई है, ये देख सकते हैं आप। ये वो आखिर तक जाती है, यहाँ तक। दूसरी तरफ भी इन्होंने एक ये शेड लगाया हुआ है और यहाँ से इन्होंने कंक्रीट नीचे गिराई है। तो आप देख सकते हैं कि इस तरफ की जो कंक्रीट है वो भी माशाल्लाह से मुकम्मल हो चुकी है। तकरीबन पिलर के चारों तरफ जो कंक्रीट है वो मुकम्मल हो गई है।